ये चेक करें। हमारा यूनिवर्सिटी स्टार्ट हो गई है, ठीक है। चिंटू से मिली है। चिंटू वाइस कैसे हो? कहाँ गायब थे यार इतने टाइम के बाद? मैं बॉर्डर पे गया था जंग में। शक्ल भी तेरी जंगली है। ये हमारी यूनिवर्सिटी का माहौल चेक करो यार। अभी यूसीपी दिखा ली जाके, एक ही यूनिवर्सिटी दिखाई जाता है। यूनिवर्सिटी कोई यूसीपी कोई यूनिवर्सिटी है, हमारी यूनिवर्सिटी तो सबसे बेस्ट। ज़्यादा बेहतर है। ऐसे ना कहो यार, नहीं खुदे कोई नहीं यार, कोई नहीं। हमारी मेरे ख्याल से फेवरेट टिकटॉकर फातिमा जगह तो देना मुझे। नौकर को जगह दे। ये देखो ये नींदें कर रहे हैं क्लास के अंदर बैठ के। तो फाइनली यार हम लोग 1 घंटे की क्लास लेने के बाद इधर आए थे। हमारी यूनिवर्सिटी में आज लाहौर कलंदर की टीम आ रही है, तो इस वजह से आज क्राउड बहुत ज़्यादा है और आवाम बस आ रही है। और मेरे साथ चिंटू मेरा दोस्त ऑलवेज मेरे साथ। तो यार मॉल फुल गर्म हुआ पड़ा है आज। आई थिंक टीम आ गई है वहाँ। क्या कहते हैं, क्या सीन है सुबह से शोर किया हुआ है, अभी तक इजी सीन है। अभी यहाँ पे शाहीन शाह अफरीदी की एंट्री हुई है, जो कि लाहौर कलंदर के कैप्टन है। ये देखें आप सब यहाँ पे सामने बिल्कुल। मैं भी आगे आया हूँ, पीछे से कुछ नज़र नहीं आ रहा था तो मैं आगे आया हूँ आप सब के लिए कि आप भी देख सको। ये देखें बिल्कुल सामने शाहीन। ऑन कर जाते हैं हर चीज को, हमारी हर चीजों को संभाल लेते हैं। बाहर से मुश्किलें इनके होते हुए हमें नहीं पकड़। जिनका आप इंतजार कर रहे हैं ये फखरे पाकिस्तान है, ये फखरे कलंदर है, ये लाहौर की जान है, ये फखर जमान है। फखर जमान। तो यार यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में इस टाइम पूरी लाहौर कलंदर की टीम मेरे सामने है और ये सब देखें सारी टीम आ चुकी है। और कोच ख्वाबों में बनी। आगे क्राउड बहुत ज़्यादा था, आगे हम गए थे, आप लोगों के लिए मैंने कैप्चर किया, लेकिन आगे बहुत रश है और बहुत धक्के लग रहे थे। तो अभी फ़िलहाल मैं पीछे आ गया हूँ और ये चेक करें ये टीम और ये क्राउड, मेरे साथ चिंटू ऑलवेज साथ। तो अभी सीन यही है कि यूनिवर्सिटी में बस इंजॉयमेंट हो रही है आवाम, क्योंकि काफ़ी टाइम से ना कोई यूनिवर्सिटी में हमारी ऐसा इवेंट या कुछ नहीं आया था और बस ये छोटा मोटा सा इवेंट था। पीएसएल की वजह से वो भी इवेंट हुआ, तो लेट्स सी इंजॉय कर रहे हैं और भी बन रहे हैं। 1000 years later. तो यार लाहौर कलंदर को अभी हमने बाय बाय कर दिया और फ़िलहाल अभी हम वहाँ से बाहर निकले हैं। तो आगे ये सीन था यहाँ पे, इधर भी कुछ सीन है। सुना है कि बॉनफायर वगैरह होने लगी है, तो अभी इधर देखते हैं क्या सीन है। तैयब गया वाशरूम, उसका वेट कर रहा हूँ, तो आगे देखते हैं क्या सीन है। अभी ये एंजॉय करें आप, लाइटिंग वगैरह इधर होगी बॉनफायर। आ जाए यार, कब से वेट कर रहा हूँ तेरा। तो बस ये आ गया तैयब, अभी हम निकलते हैं, आगे देखते हैं क्या सीन है, क्या दिखा। तैयब को ना अंदर नहीं घुसने दिया, उन्होंने दरवाज़ा बंद कर दिया। यहाँ पे मेटल सोसाइटी का इवेंट चल रहा है, यानी मैं तो जाता ही नहीं हूँ। मैंने कहा तुझे ही शौक था और तू अब बैठा है यहाँ पे बाहर। ये हमारी फूड स्ट्रीट है और तैयब बैठा है यहाँ पे दरवाजे के बाहर कि मुझे एंट्री मिले। नहीं मिलेगी एंट्री यार, आ जा। मेरा एंट्री कटवा दिया तूने, तेरी कुछ मैं डिलीट कर। पहली फुर्सत में निकल, कोई ज़रूरत नहीं। हमें एंट्री मिल गई थी और बट मैं परफॉर्मेंस की वीडियो नहीं बना सका क्योंकि अलाउ नहीं थी। बट अभी आप सबको ये दिखा रहा हूँ, ये इधर
few moments later. तो यार मेरा जिम का टाइम हो गया था, मैं इधर आ गया हूँ। तैयब लोग उधर बोनफायर जहाँ होनी है अभी वहाँ वेट कर। तो अभी जिम करके वापसी उनके साथ बोनफायर पे मिलता हूँ। यार माहौल वही नहीं बन रहा अभी तक, पता नहीं क्या सीन है। क्राउड इतना ज़्यादा हो गया कि माहौल बढ़ गया है। पता नहीं क्या देखते हैं, अगर तो इंजॉय हुआ तो फिर देखेंगे। माहौल बड़ा हुआ है। ये चेक कर, ये लोगों ने उधर से तो बोर हो गए, लोगों ने अपने शुगल बनाया हुआ है बस, था नहीं। तो ये पीछे ये चीज, ये पीछे ये चीज, किसी ये कमर तोड़ दिया लोगों ने। फिलहाल कुछ अगर दिखाते हैं, अगर कोई दिखाना चाहता है तो दिखाऊंगा। अभी ये ले बस देखते हैं क्या सीन है, अगर कुछ हुआ तो फिर दिखाऊंगा। तो यार प्रोग्राम तो हो गया एंड, ठीक है, बाकी अब हम घर जाने लगे हैं, ठीक है। तो आज का दिन बहुत अच्छा था एज कम्पेयर अदर डे, क्योंकि आज काफ़ी एक्टिविटीज़ वगैरह हम लोगों ने की हैं। और कलंदर भी आई है, आप सब ने देखा। शाहीन तो फिर लाभ आना जानी है। आज हमने शाहीन अपने फेवरेट प्लेयर को देखा है। वाह, अच्छे अच्छे बॉलर्स भी आए थे। ओके। बाय द वे ये मैंने वीडियो आपको अपनी फुल लुक दिखाने के लिए बनाई थी, आप सब एंजॉय करें। वो जाते जाते एक इंटरटेनमेंट मिल गई थी, तो मैंने कहा ये भी दिखा दूँ आप सबको। ये हमें जाते जाते एक आखिरी इंटरटेनमेंट मिल गई है, ये एंजॉय करें। एंटरटेनमेंट थी आज की, और हम निकलने लगे हैं। चलो अगला व्लॉग कल व्लॉग। तो यार आज की एंटरटेनमेंट ये थी, सीन ऑफ हो गया है तो जी बुड्ढा